Guys, we are discussing advanced communication in automation systems. Now I will discuss wireless instrumentation. Wireless instrumentation is less common due to certain drawbacks, but definitely it is the future lies in the wireless instrumentation, and we have in the industry we have the wireless heart communication which has been implemented in some countries. So we have the wireless instruments there. And another is SCADA system. Our SCADA system is mostly wireless. We had a SCADA system at the Pakistan Petroleum Limited Kanpur gas field of 161 megahertz frequency. Okay, I will discuss it further. So wireless instruments, at least in theory, lack some of the major limitations of wired digital instruments, like slow data rates, low node counts, and energy limitations for classified areas. So these are the drawbacks of the wireless instrumentation. But it is the future lies more in the wireless things. At present, the wireless heart IEC standard 62591. Please remember this 62591. That is the wireless heart IEC standard. It is the dominant standard for the radio-based field instruments. In the wireless communication, we have the antennas. We have the antennas for transmitting and receiving our signals. So a radio wave is a form of electromagnetic radiation being comprised of oscillating electric and magnetic fields. Oscillating electric and magnetic fields. This you have definitely studied in the EMT course. An antenna is nothing more than a conductive structure designed to emit radio waves when energized by a high frequency electrical power source, or generate high frequency electrical signals when interpreting radio waves. So this is the size of antenna. How would you make the size of antenna? The size ka intikhab aap kaise karenge? Lambda by 2. What is lambda? Lambda is the wavelength. V is equal to f lambda. Aur isme V kya hoga? C, speed of light hoga. To lambda by 2 jo hai, iski length hogi aapki. Isko kehte hain half wave dipole antenna. The second comes is the quarter wave antenna. Iski length kitni rakhte hain janab? Lambda by 4. थर्ड वन इज़ दी यागी एंटेना, जो हमारे पास भी लगे हुए थे वो यागी एंटेनाज थे. फाइव एलिमेंट यागी एंटेना, 1, 2, 3, 4, 5 बार्स. ठीक है, और इसका साइज़ कितना है जनाब? एवरेज इसका साइज़ हम देखें तो इसमें लेमडा बाय 2 जो है वो साइज़ आपका बन रहा है. ठीक है, तो दिस फाइव एलिमेंट यागी एंटेना. तो ये तीन तरह के एंटेनाज होते हैं, इसमें आगे हम डिटेल में देखते हैं. नो, दिस इज़ दी यागी एंटेना. ये हमारे पास भी लगा होता था यागी एंटेना. हर बैल के ऊपर जो रिमोट टर्मिनल यूनिट्स होते थे उसके ऊपर जो है वो इस तरह का एंटेनास हम लगाते थे. बेसिकली पीएलसी लगी होती थी. पीएलसी से फिर वो सारा डेटा इंटेग्रा कंपनी का, देयर वाज अ मॉड्यूल ऑफ इंटेग्रा कंपनी जिसमें वो आपका सारे डेटा पीएलसी का, उसके थ्रू वायरलेस कम्युनिकेट होता था. सो ऑन दी आरटीयू वी हैड दिस. और एमटीयू में भी हमारे पास एक बड़ा एंटेना लगा हुआ था. ठीक है, और वहाँ पर फिर दोबारा इंटेग्रा के मॉड्यूल से वो कन्वर्ट होता था और कंट्रोलर को जाता था. तो इंटेग्रा कंपनी का मॉड्यूल होता था. यू कैन सर्च ऑन इंटरनेट फॉर दिस. द यागी एंटेना विद इट्स डायरेक्टर एंड रिफ्लेक्टर एलिमेंट्स फोर एंड आफ्ट ऑफ द डाइपोल एलिमेंट एग्जिबिट्स अ हाई डिग्री ऑफ डायरेक्शनैलिटी. देयर इज डायरेक्शनैलिटी. ये डायरेक्शन में जो है वो अपनी रेडिएशन एमिट करेगा. जिस डायरेक्शन में ये डायरेक्शन है, जैसे राइट साइड को, इस डायरेक्शन में अपनी वेव्स को एमिट करेगा. जबकि जो पीछे वाले आपने देखे थे जिसमें जो है वो सिंगल तार थी, तो ये ओमनी डायरेक्शनल होता है. ये एक होल, यानी जिसे कहते हैं ना कि ये पूरी पेरिफेरी में अपना जो है अराउंड द सर्कल जो है ये एमिट करता है, जबकि ये सिर्फ डायरेक्शनल जो है वो एमिट करता है अपनी वेव्स को. ओके, इक्विपमेंट टू एमिट एंड रिसीव इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स इक्वली वेल इन ऑल डायरेक्शंस परपेंडिकुलरली. ओके, वेयर एज द डाइपोल एंड वेव एंटेनास टेंड टू एमिट एंड रिसीव इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स इक्वली वेल इन ऑल डायरेक्शंस परपेंडिकुलरली टू देयर एक्सिस. Directional antennas are ideal for applications such as radar and also in point-to-point communications. Omnidirectional antennas such as dipole and WIP are better suited for applications requiring equal sensitivity in multiple directions. यानी अगर आपको multiple directions जो है वो में चाहिए equal sensitivity, you will use a WIP antenna. And if you have the directional transmission of signals and receiving of signals, you will use the Yagi antenna. इसको क्या बोलते हैं? यागी एंटेना. अच्छा, अब इसमें क्या होता है? द वेव लेंथ ऑफ एनी वेव इज प्रोपिगेशन वेलोसिटी डिवाइडेड बाय इट्स फ्रीक्वेंसी. फॉर रेडियो वेव्स द प्रोपिगेशन वेलोसिटी इज द स्पीड ऑफ लाइट. ओके, 3 × 10⁸ रिप्रेजेंटेड एज सी एंड द फ्रीक्वेंसी इज एक्सप्रेस्ड एज इन हर्ट्ज. लैम्डा इज इक्वल टू सी ओवर एफ. आई मेक इट बिग
ठीक ओके, लैम्डा इज इक्वल टू सी ओवर एफ। एंटेना डायमेंशन आर रिलेटेड टू सिग्नल वेवलेंथ बिकॉज द एंटेनाज वर्क मोस्ट इफेक्टिवली इन एनी कंडीशन ऑफ इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस। इनमें रेजोनेंस क्रिएट होती है जिसकी बेसिस पर ये काम करते हैं। इन अदर वर्ड्स द फिजिकल साइज ऑफ द एंटेना इज सच दैट इट विल इलेक्ट्रिकली रेजोनेट एट सर्टन फ्रिक्वेंसीज, अ फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी एट विल द हार्मोनिक्स एज एज द हार्मोनिक्स ऑफ दैट फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी। फॉर दिस रीजन एंटेना साइज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द सिग्नल फ्रिक्वेंसी। आपके एंटेना का जो साइज होगा, जैसे पीछे हमने देखा था लैम्डा बाय फोर लैम्डा बाय टू, ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है फ्रीक्वेंसी से। इफ़ यू हैव हाई फ्रीक्वेंसी द एंटीना विल बी ऑफ लेसर साइज एंड इफ़ यू हैव लो फ्रीक्वेंसी द एंटीना विल बी ऑफ ग्रेटर साइज। यही वजह है कि जो एएम और एफएम में फ़र्क है। एएम में क्या होगा कि एएम के अंदर जो है वो आपको एंटीनाज के साइज काफ़ी बड़े चाहिए होंगे, जबकि एफएम में क्या होता है कि आप फ्रीक्वेंसी इतनी बढ़ा देते हो जिससे आपके एंटीना का साइज छोटा हो जाता है। ओके, फॉर दिस रीजन एंटेना साइज इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू सिग्नल फ्रीक्वेंसी। लो फ्रीक्वेंसी एंटेनाज मस्ट बी लार्ज वाइल हाई फ्रीक्वेंसी एंटेनाज मस्ट बी स्मॉल। फॉर एग्जाम्पल अ क्वार्टर वेव वेव एंटेना डिजाइंड फॉर अ 900 मेगाहर्ट्ज़ इंडस्ट्रियल ट्रांसीवर एप्लीकेशन विल बी अप्रॉक्सीमेटली 8.3 सेंटीमीटर इन लेंथ। द सेम एंटेना डिजाइंड अप्लाइड टू द एएम ब्रॉडकास्ट रेडियो ट्रांसमिटर ऑपरेटिंग 550 किलोहर्ट्ज़। एएम में फ्रीक्वेंसी कम होती है ना, 550 किलोहर्ट्ज़ वुड बी अप्रॉक्सीमेटली 136 मीटर्स इन लेंथ। यानी 550 किलो हर्ट्ज के केस में ये 136 मीटर्स जो है वो हो जाएगा। ये पीछे साथ वाले जो है वो हाउस के अंदर थोड़ा सा काम हो रहा है, इस वजह से थोड़ा सा फ्लू आएगा। द फॉलोइंग पैराग्राफ शोज अ हाफ वेव वेप एंटेना लोकेटेड एट द रूफ लाइव। अब देखें ये कौन सा एंटेना है, दिस इज द वेप एंटेना, ये जागे एंटेना नहीं है, दिस इज द वेप एंटेना जो कि ओमनी डायरेक्शनल के हिसाब से काम करता है। दी एडिशनल लेंथ ऑफ दिस डिज़ाइन मेक्स इट मोर एफिशिएंट देन इट्स क्वार्टर वेव कोसाइन कजन। दिस पर्टिकुलर एंटेना स्टैंड्स अप्रॉक्सीमेटली 1 मीटर इन लेंथ, इसकी लेंथ है 1 मीटर फ्रॉम कनेक्टर टू टिप, यील्डिंग अ फुल वेव लेंथ ऑफ 2 मीटर्स इक्विवेलेंट टू 150 मेगाहर्ट्ज़। अब इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो डेसिबल्स। वन ऑफ द मैथमेटिकल टूल्स पॉपुलरली यूज इन रेडियो फ्रिक्वेंसी आर एफ वर्क इज द कॉमन एल लॉगरिथमिक यूज टू एक्सप्रेस पावर रेशियोज इन अ यूनिट कॉल्ड द डेसिबल। ओके, डेसिबल क्या होता है बेसिकली, ये लॉगरिथम, आप किसी भी रेशियो को लॉगरिथम के फॉर्म में लिख सकते हैं। ठीक है, रेशियोज को लॉगरिथम के फॉर्म में, उसका फ़ायदा क्या होता है कि आप रेशियोज को जस्ट ऐड सब्ट्रैक्ट और ऐड कर सकते हैं। यानी आप अपने मल्टीप्लीकेशन फंक्शन को आप एडिशन और सब्ट्रैक्शन में लेके जा सकते हैं, जो कि ज़्यादा ईजी है। द बेसिक आइडिया ऑफ डेसीबल्स इज टू एक्सप्रेस अ रेशियो ऑफ इलेक्ट्रिकल पावर्स इन लॉगरिथमिक टर्म्स। इलेक्ट्रॉनिक एम्पलीफायर्स आर अ सिस्टम ऑफ सिस्टम कंपोनेंट्स आर अ टाइप ऑफ सिस्टम कंपोनेंट्स विच आर ऑफन कंसर्न्ड अबाउट पावर रेशियोज। वन वे टू एक्सप्रेस अ रेशियो ऑफ पावर इज टू डू सो एज अ यूनिटलेस रेशियो कॉल्ड अ गेन। टेक फॉर एग्जाम्पल द केस फॉर एन इलेक्ट्रॉनिक एम्पलीफायर विद अ सिग्नल इनपुट ऑफ 40 मिली वॉट्स एंड सिग्नल आउटपुट ऑफ 18.4 वॉट। यानी आप इनपुट क्या है 40 मिली वॉट है और आपके आउटपुट क्या है 18.4 वॉट है, तो आपके ओवरऑल गेन क्या बनेगी 18.4 डिवाइडेड बाय 40 मिली वॉट। सो इफ यू हैव 40 मिली वॉट एट द इनपुट एंड आउटपुट इज योर 18.4 वॉट, योर गेन विल बी पी आउट ओवर पी दैट विल बी 460। आपकी गेन 460 है कि जब उसको 40 मिली वॉट से मल्टीप्लाई करते हैं यू गेट 18.4 वॉट। ऑल्टरनेटिव वे टू एक्सप्रेस दिस एम्पलीफायर इज टू डू सो यूजिंग द बेल। दूसरा तरीका क्या है इसके, आप जो है ना लॉगरिथम लेंगे, लॉगरिथम के फॉर्म में देखें तो लॉगरिथम में आप क्या होता है कि 10 log of P out over P in, 10 से आप करते हैं ये डेसीबल्स बन जाता है। बेल क्या होता है, बेल इज जस्ट पी आउट ओवर पी इन, यहाँ पे पूरा शो नहीं हो रहा, बेसिकली ये बेल है पी आउट ओवर पी इन। डेसीबल में क्या होगा, 10 से मल्टीप्लाई और 10 से डिवाइड, तो 10 से आपने डिवाइड करना है वो डेसी बन गया और 10 से जो मल्टीप्लाई कर रहे हैं वो फिर आ जाएगा इसके साथ 10 log of P out over P, तो ये आपके डेसीबल्स बन जाएंगे। एट सम पॉइंट इन टेक्नोलॉजिकल हिस्ट्री इट वॉज डिसाइडेड दैट बेल वॉज टू लार्ज एंड अनवाइडली ऑफ अ यूनिट एंड सो इट बिकेम कॉमन टू एक्सप्रेस पावर्स इन फ्रैक्शन ऑफ अ बेल इंस्टेड ऑफ डेसीबल। ठीक है, इंस्टेड बेल इंस्टेड द डेसीबल, डेसीबल में आप इसको शो करते हैं। तो द गेन ऑफ आवर हाइपोथेटिकल इलेक्ट्रॉनिक एम्पलीफायर देयर फॉर वुड बी मोर कॉमनली एक्सप्रेस्ड एज 26.6 dB रादर दैन 2.66। यानी पहले 2.66 बेल आ रहा था तो उसको आपने 10 से मल्टीप्लाई करके 26.627 dB बना दिया। तो ये जो dBs है ना, dBs, दिस इज अ मोस्टली यूज्ड यूनिट। ओके,
तो इसमें आप क्या करोगे, बेसिकली इट इज़ अ रेशियो ऑफ पी आउट ओवर पी इन, और अक्सर इसको डीबीएम कह रहे होते हैं। तो वाई डीबीएम, बिकॉज आपके रेफरेंस पे मिली वॉट में होंगे। अगर आपके रेफरेंस मिली वॉट में है तो इनपुट जो रेफरेंस है, तो फिर इसको हम डीबीएम भी कह देते हैं, मिली वॉट की वजह से। नाउ अब इसकी एग्जाम्पल देखें। यू हैव एन आर एफ केबल, यू हैव इनपुट सिग्नल ऑफ 40 मिली वॉट एंड आउटपुट ऑफ 37 मिली वॉट। ओके, नाउ इसकी गेन बताएं, इसकी गेन क्या होगी? इसकी गेन कम हो जाएगी, 37 मिली वॉट आ रहे हैं आपके आउटपुट पे, इनपुट 40, का मतलब है इसमें लॉस हो रहा है। तो इसकी गेन क्या होगी? इसकी पॉइंट्स में होगी गेन। ओके, 37 मिली वॉट डिवाइडेड बाई 40 मिली वॉट, इट विल बी 0.925। और अगर आप इसका लॉगरिथम लेंगे तो वो नेगेटिव आ जाएगा। यानी लॉगरिथम की डेफिनेशन ये होती है कि पावर में क्या वैल्यू रखें। जैसे ये अगर लॉगरिथम विद इन 10 है, 10 की पावर क्या रखें कि पॉइंट्स में आंसर आए, ठीक है, ये वाला आंसर है, तो आपको नेगेटिव वैल्यू रखनी पड़ती है। तो ये आपका नेगेटिव लॉग आता है। ये लॉगरिथम की डेफिनेशन ज़रा अपनी आप ज़रा क्लियर कर लें, इफ यू हैव एनी डाउट ऑन दिस। सो 10 log of 37/40 इज इक्वल टू -0.3386। सो नेगेटिव लॉगरिथम आता है, मतलब 1 से अगर कम होगा, यानी रेशियो अगर आपकी 1 से कम है तो आपका लॉगरिथम नेगेटिव आएगा, ठीक है, और अगर 1 से ज़्यादा है तो लॉगरिथम आपका पॉजिटिव आएगा। एनी पावर गेन इज एक्सप्रेस्ड एज अ पॉजिटिव डेसिबल वैल्यू, वाइल एनी पावर लॉस इज एक्सप्रेस्ड एज नेगेटिव डेसिबल वैल्यू। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। एनी कंपोनेंट आउटपुटिंग द एग्जैक्ट सेम पावर एज इट टेक्स, इट विल एग्जिबिट अ गेन ऑफ 0 dB। 0 dB का मतलब है कि कोई गेन नहीं होगी उसमें, 0 dB गेन, 1 गेन, मतलब 1 गेन आउटपुट इज इक्वल टू इनपुट। ओके, अब इस पर जरा गौर करें। हेयर वी हैव द सिग्नल इनपुट पी इन विच गोज टू द आर एफ एम्पलीफायर, और एम्पलीफायर जो है इसको 18.4 वॉट कर रहा है। अगेन आप क्वेश्चन ये कि ये 18.4 कैसे कर रहा है 40 मिली वॉट से, ये पावर कहाँ से आ रही है? तो ये पावर डीसी सप्लाई से आ रही होती है। तो एम्पलीफायर इज टेकिंग द पावर फ्रॉम द डीसी पावर सप्लाई टू मेक 40 मिली वॉट टू 18.4 वॉट। ओके, आफ्टर एम्पलीफिकेशन इन इट गोज टू द आर एफ केबल एंड देन इट्स ट्रांसमिटेड। हियर यू कैन सी दैट वी हैव द गेन ऑफ 460 और इट्स गेन बिकम 26.627। ओके, नाउ आर एफ केबल हियर वी हैव अ लॉस -0.3386 एंड देन वी हैव 17.02 वॉट। सो एट द इनपुट वी हैव 40 मिली वॉट विच वी गॉट 18.4 वॉट आफ्टर एम्पलीफिकेशन, बट एट द आउटपुट वी गॉट 17.02 वॉट। सो यू हैव टू हैव द डीबीज ऑफ दिस 26.627 प्लस माइनस दिस, यू गेट द आउटपुट डीबीज। द ओवरऑल गेन विल बी 17.02 डिवाइडेड बाई 40 मिली वॉट, 17.02 डिवाइडेड बाई 40 मिली वॉट, दैट विल बी द ओवरऑल गेन एंड इट इज 425.5। इनिशियली इट वॉज 460 बट दैट ऑफ द एम्पलीफायर ओनली, बट वी हैव ऑल्सो द केबल हेयर विच इज कॉजिंग लॉस, दैट्स वाई हमारी जो ओवरऑल ओवरऑल जो हमारी जो गेन है ना वो कम हो जाती है, 425 तक जा जाती है। द ओवरऑल गेन मे बी अल्टरनेटिवली एक्सप्रेस एज अ डेसिबल फिगर इन विच द केस इट इज इक्वल टू द सम ऑफ द इंडिविजुअल कंपोनेंट्स। अब इसमें आप डीबीज में क्या करेंगे, जस्ट ऐड और माइनस करेंगे, ठीक है। अब इसमें 26.06276 में माइनस कर दें आप ये वाला जो लॉस हो रहा है, तो आपको आउटपुट मिल जाएगी 26.289। दिस विल बी द ओवरऑल डेसिबल गेन, ओवरऑल ऑफ द सिस्टम। अच्छा, द रिजल्टिंग डेसिबल फिगर वुड बी रिटन इट्स डीबीएम एज इन द ऑनर ऑफ 1 मिली वॉट रेफरेंस। अगर मिली वॉट्स के अंदर आपकी पावर्स हैं 40 मिली वॉट और 1 मिली वॉट, तो आप इसको डीबीएम कह देते हैं। यानी दोनों तरफ ऊपर नीचे मिली वॉट है तो आप इसको डीबीएम कह देते हैं। इन दिस केस द आवर इनपुट सिग्नल ऑफ 40 मिली वॉट इज 16.02 dB ग्रेटर दैन द स्टैंडर्ड रेफरेंस पावर ऑफ एक्चुअली 1 मिली वॉट। ओके, अच्छा, इसमें पी आउट इज इक्वल टू 10 log of 18.4 वॉट ओवर 1 मिली वॉट, दैट विल बी 42.6482। ओके, अब इसमें जो है, होप दिस इज क्लियर कि ये डीबीएम क्या चीज़ है, ठीक है। तो ये डीबीएम जस्ट रेशियो ऑफ 10 log of P out over P in। पी इन इसमें क्या होगा, मिली वॉट के अंदर होगा। अब इसमें आप देखें ओवरऑल फॉर्मूला का क्या बन जाता है, पी इन प्लस पी गेन इज इक्वल टू पी आउट। पी इन जो इनपुट की पावर प्लस एम्पलीफायर की पावर इज इक्वल टू योर पी आउट, 16.0206 इनपुट डीबीएम प्लस 26.627 डीबीएम डीबी प्लस दिस 42.64 dB। ओके, अच्छा, अब इसमें आप देखें कि इसके अंदर वी मे ऑल्टरनेटिवली एक्सप्रेस ऑल पावर्स इन दिस हाइपोथेटिकल एम्पलीफायर इन द रेफरेंस ऑफ 1 वॉट स्टैंडर्ड विद द रिजल्टिंग पावर एक्सप्रेस इन द यूनिट्स ऑफ द dBW। अच्छा, इसमें हम dBW के तौर पे कैसे इस्तेमाल करेंगे, इसमें जो है देखें, इसमें 1 वॉट का रेफरेंस आपका आ जाएगा। पहले डीबीएम में आपका रेफरेंस क्या है, मिली वॉट का, और डीबीडब्ल्यू में रेफरेंस क्या है आपका, वॉट का। सो 10 log of 40 मिली वॉट डिवाइडेड बाई 1,
दैट विल बी माइनस। अब आप देखें आउटपुट उसकी कितनी कम है, 40 मिली वॉट है, और इनपुट अगर 1 वॉट है तो यू हैव माइनस 13.974 dBW। और पी आउट क्या होगी, 10 लॉग ऑफ 18.4 वॉट और 1 वॉट, तो इसकी बन जाएगी 12.6482 dBW। ओके, इस केस में क्या होगा, इस केस में आपकी जो इनपुट की पावर है माइनस 13.974, ठीक है, और ये गेन है 26.26, दिस माइनस दिस यू विल गेट 12.6482 विच इज इक्वल टू दी अबव। सो यू कैन एक्सप्रेस पावर इन डी बी डब्ल्यू एज वेल एज यू कैन एक्सप्रेस पावर इन डी बी एम। फॉर डी बी एम योर इनपुट रेफरेंस हेयर विल बी मिली वॉट, एंड डी बी डब्ल्यू में आपका जो इनपुट रेफरेंस इधर होगा वो आपका डी बी वो आपका 1 वॉट होगा। ओके, पॉजिटिव फिगर डी बी फिगर मीन्स मोर देन, वाइल अ नेगेटिव डी बी फिगर मीन्स इट इज लेस देन। पी एन डी बी प्लस पी एन डी बी इक्वल टू पी आउट डी बी, सिंपल। यानी आप जो है जब अगर डी बीज में चले गए हैं या डी बी एम में या डी बी डब्ल्यू में, तो आप जस्ट ऐड और सब्ट्रैक्ट ही कर रहे होंगे, ठीक है, लॉगरिथम की वजह से, ठीक है। वेयर एज इन रेगुलर रेगुलर उसमें क्या होगा, आपके पास रेशियोज होंगे, ठीक है, आपको मल्टीप्लाई और डिवाइड करना पड़ेगा। ओके, नाउ यू सी दिस सर्किट, आर एफ ऑसिलेटर केबल एंड आर एफ एम्पलीफायर देन एंटेना, दिस इज आर ट्रांसमिटिंग सर्किट, दिस इज वन ऑफ द मेजर बेनिफिट्स ऑफ यूजिंग डेसिबल्स टू एक्सप्रेस पावर्स। वी में वेरी इजिली कैलकुलेट द पावर गेन्स एंड लॉसेज बाई समिंग अ स्ट्रिंग ऑफ डी बी फिगर्स, ईच डी बी फिगर रिप्रेजेंटिंग द गेन और लॉस ऑफ अ डिफरेंट सिस्टम कंपोनेंट। वन ऑफ द इंटरेस्टिंग मैथमेटिकल प्रॉपर्टीज ऑफ लॉगरिथम इज दैट वी ट्रांसफॉर्म वन टाइप ऑफ प्रॉब्लम इन टू अ सिंपलर वन, इन केस अ प्रॉब्लम ऑफ मल्टीप्लाइंग रेशियोज इन टू अ सिंपल प्रॉब्लम ऑफ एडिंग, जस्ट लाइक आपने पढ़ा था वो फोरियर ट्रांसफॉर्म, लैपलेस ट्रांसफॉर्म। सॉरी, लैपलेस ट्रांसफॉर्म में क्या था कि हम कम्प्लेक्स जो है वो डेरिवेटिव्स इक्वेशंस को जिनका सोल्यूशन कॉम्प्लेक्स है उसको फ्रिक्वेंसी डोमेन में लेके जाकर उसको सिंपल अलजेब्रिक इक्वेशंस बना के फिर उसका इन्वर्स लैपलेस लेते हैं, तो इसमें भी आप उसी तरह की टेक्निक समझ सकते हैं। मोस्ट ऑफ दिस पावर लॉस इज ड्यू टू डाइलेक्ट्रिक हीटिंग एज ए हाई फ्रिक्वेंसी इलेक्ट्रिक फील्ड ऑफ द आरएफ सिग्नल कॉजेज पोलराइज मॉलिक्यूल्स इन द केबल इंसुलेशन टू वाइब्रेट एंड डिसिपेट एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ हीट। द लॉन्गर द केबल ऑफ कोर्स द मोर पावर विल बी लॉस इन दिस। तो इसमें पता क्या होता है, इसमें नेगेटिव आपको डीबी दिया होता है पर फिट के हिसाब से, तो पर फिट के हिसाब से आपको नेगेटिव डीबी दिया होगा, तो जितनी भी लेंथ होगी उससे आपने इसको मल्टीप्लाई कर देना होगा। ओके, हियर यू कैन सी देन आरएफ ऑसिलेटर 21.8 dBm, रेफरेंस इज मिलीवॉट। ओके, एंड केबल लॉस कितना है, -0.17 dB पर फीट, और लेंथ कितनी है, 6 फीट, तो लेंथ को मल्टीप्लाई करें आप इसके साथ, तो आपके पास टोटल इसका आ जाएगा dB जो लॉस हो रही थी, 0.17 मल्टीप्लाइड बाई 6, तो ये टोटल लॉस आपके पास आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे टोटल कैलकुलेट कर रहा है, पावर डिलीवर टू दी एंटेना 21.8 इसकी पावर आ गई, ऑसिलेटर की -0.17 मल्टीप्लाइड बाई 6 उसकी पावर लॉस आ गया। उसके बाद एम्पलीफायर की पावर ऐड कर दें, 45 dB ऐड करें इसमें, और फिर 0.17 मल्टीप्लाइड बाई 20, ये 20 फीट की तार है, तो इसका भी माइनस आप कर दें, -0.17 इंटू 22, तो इससे आपकी ओवरऑल निकलती है 62.38 dBm। दिस इज़ दी ओवरऑल गेन। तो दिस इज अ न्यूमेरिकल क्वेश्चन विच कैन बी आस्क्ड इन एग्जाम टू कैलकुलेट दी ओवरऑल गेन ऑफ अ सिस्टम। तो उसमें आपके जो लॉसेज होंगे उसको आपने माइनस करना है, और जो आपकी गेंस होंगे उनको आपने ऐड कर देना है। और गेन अगर नेगेटिव हो डीबीज में होगी तो वो नेगेटिव होगी, रेशोज में होगी तो वो लेस देन 1 होगी, ठीक है। और डी अगर जो है गेन 1 है तो आपका डीबी 0 होगा, और अगर गेन 1 से ज़्यादा है तो आपके डीबीज पॉजिटिव होंगे। इस चीज़ को आपने याद रखना है कि डीबी पॉजिटिव कब होते हैं एम्पलीफिकेशन के मोड में, डीबी 0 कब होते हैं जब गेन 1 हो जाती है, बफर हो जाता है, बफर कहते हैं उसको। और अगर आपकी गेन 1 से भी कम हो जाए, रेशोज में चले जाए, तो आपके डीबीज नेगेटिव हो जाएंगे। अब देखें ये जो आगे एंटेना है, देखें इसमें इट इज़ डायरेक्शनल, ये डायरेक्शनल एंटेना होता है, और ये रेडियो वेव्स को एक डायरेक्शन में इमिट और ट्रांसमिट करता है, यानी इसका जो स्पेक्ट्रम है वो इस डायरेक्शन में ज़्यादा होता है। और इस तरीके से जब इसने रिसीव करना है तो इसमें ये बेस्ट रिसीव करता है इसी डायरेक्शन के अंदर जो इस पर हिट करती है परपेंडिकुलर। अब बेसिक प्रिंसिपल इन एंटेना थ्योरी कॉल्ड रेसिप्रोसिटी स्टेट्स दैट द एफिशिएंसी ऑफ एन एंटेना एज अ रेडिएटर ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स मिरर्स इट्स एफिशिएंसी एज अ कलेक्टर ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, यानी जिस डायरेक्शन में ये ट्रांसमिट कर रहा है ये बेस्ट उसी डायरेक्शन में रिसीव करता होता है उसके ऑपोजिट। इन अदर वर्ड्स अ गुड ट्रांसमिटिंग एंटेना विल बी अ गुड रिसीविंग एंटेना, एंड एन एंटेना हैविंग अ प्रेफर्ड डायरेक्शन ऑफ रेडिएशन विल लाइकवाइज बी मैक्सिमली सेंसिटिव टू द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स अप्रोचिंग फ्रॉम द सेम डायरेक्शन।
कि रेजोनेंस ये ट्रांसमिट कर रहा है और जब ये रिसीव होती है तो उसमें रेजोनेंस होती है, तभी तो ये रेडियो वेव्स चलती हैं, इनका बेसिक प्रिंसिपल है। द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स एमिटेड बाय ट्रांसमिटिंग एंटेना आर पोलराइज इन अ पर्टिकुलर ओरिएंटेशन विद द इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड्स परपेंडिकुलर टू ईच अदर। अ सिंपल रूल टू फॉलो इज दैट द एंटेना वायर्स शुड ऑलवेज बी पैरेलल टू ईच अदर इन ऑर्डर टू मैक्सिमाइज रिसेप्शन। यानी ये एक दूसरे के बिल्कुल ये वाले जो वायर नहीं पैरेलल हों, ठीक है। सिंपल रूल इज टू फॉलो द एंटेना वायर शुड बी ऑलवेज बी पैरेलल In order to act electrical and magnetic fields emanating from the wires of the transmitting antenna will link properly with the wires of the receiving antenna. So, the goal is optimum communication in any direction of omnidirectionality. If you want कि आपका हर direction में जो है वो पूरा पूरा वो transmit हो आपका radiation spectrum, तो you will use a wave antenna. ठीक है, dipole antenna और wave antenna should be arranged vertically so that all antenna wires will be parallel to each other regardless of their geographic location. Dipole and wave antennas oriented horizontally tend to be directional. यानी वो अपने ऊपर को कर देना वर्टिकल, और अगर आप उसको किसी और डायरेक्शन में कर रहे हैं, ठीक है, अगर आप उसको नीचे कर देते हैं तो वो उस डायरेक्शन में जो है वो डायरेक्शनल बन जाएगा। डाइपोल एंड वेव एंटेनास ओरिएंटेड हॉरिजेंटली टेंड टू बी डायरेक्शनल विच इज़ फाइन इफ डायरेक्शनैलिटी इज द डिजायर्ड बट बैड इफ ट्रांसमिशन एंड रिसेप्शन इन ऑल डायरेक्शन इज डिजायर्ड। ओके, अब ये देखें, ये एक टिपिकल केस है। जिस हमारे स्काडा सिस्टम भी बिल्कुल इसी तरह का होता था। हियर यू हैव वेरियस यंग एंटेनास, उनकी डायरेक्शन आपकी इस तरफ होनी चाहिए। जो एम टी यू पे है, एम टी यू पे आपने क्या लगाया हुआ है, एक वेब एंटेना, क्योंकि ये हर तरह की डायरेक्शन, हर तरह से डायरेक्शन को पोलिंग होती है। बेसिकली स्काडा में क्या होता है, पोलिंग हो रही होती है। ओके, सो यंग एंटेना, यंग एंटेना, यंग एंटेना, यंग एंटेना, आर टी यू 1, 2, 3, 4। तो यंगज आर बोथ माउंटेड विद द सेम पोलराइजेशन एंड फेस ईच अदर। ओके, आगे तो यंग एंटेना पेयर्स में भी हॉरिजेंटली और वर्टिकली ओरिएंटेड सो लॉन्ग एज ट्रांसमिटिंग एंड रिसीविंग यंगज आर बोथ माउंटेड एट द सेम पोलराइजेशन एंड फेस। नेक्स्ट, इन इंडस्ट्रियल स्काडा रेडियो एप्लीकेशंस यंग एंटेनास आर जनरली ओरिएंटेड विद डाइपोल वायर्स वर्टिकली सो दैट दे मे बी यूज्ड इन कन्वेंशन विद ओमनी डायरेक्शनल वे फॉर डाइपोल एंटेना। एन इलस्ट्रेशन ऑफ सच यूज इज शोन हियर वेयर मल्टीपल आर टी यूज रिमोट टर्मिनल यूनिट्स ट्रांसीवर्स। ट्रांसीवर मीन्स रिसीवर और सेंडर दोनों तरह से होता है ना, कि आप सपोज ये कि आपका आर टी यू है, ठीक है, ये बैल है आपका, इसको सिग्नल जाते भी हैं, ऐसे सिग्नल आते भी हैं। ट्रांसमीटर जो इसमें लगे हैं बैल के, उसके सिग्नल इधर मिल रहे होंगे, ठीक है, और इसको जो कमांड देनी होगी, भाई आप फलाना बैल बंद कर दें, डबल एस वी बंद कर दें, ट्रिपल एस वी बंद कर दें। ये जो वेल हेड कंट्रोल सिस्टम है, इसकी भी वीडियो एक है मेरे चैनल्स के अंदर ना, वो आप लास्ट में देखिएगा। एन इलस्ट्रेशन ऑफ सच यूज और इज शोन हेयर विद द मल्टीपल रिमोट टर्मिनल यूनिट ट्रांसीवर्स कम्युनिकेटिंग विद द मास्टर टर्मिनल यूनिट एम टी। ट्रांसीवर मीन्स ट्रांसमीटर एंड रिसीवर बोथ। हेयर ऑल द यंग एंटेनास ऑन द आर टी यूज आर वर्टिकली ओरिएंटेड सो दैट दे विल मैच द पोलराइजेशन ऑफ द एम टी यूज वेव एंटेना। द यंग एंटेना ऑल फेस इन द डायरेक्शन ऑफ द एम टी यू फॉर ऑप्टिमम सेंसिटिविटी। द एम टी यू विच मस्ट ब्रॉडकास्ट टू एंड रिसीव from all the RTUs really needs an omnidirectional antenna, a wave antenna, okay. The RTUs which need only communicate with one MTU and not with each other work best with the high directional antenna. If the MTU were equipped with a Yagi antenna instead of a wave, it could only communicate well with one of the RTUs and perhaps not at all with the sum of the others. If all the RTUs were equipped with wave antennas instead of Yagis, they would be as receptive to the MTU's broadcast and each RTU would require greater transmitter power to transmit effectively to the MTU. डायरेक्शनल में आपको कम पावर की रिक्वायरमेंट है, अगर आप उसको ओमनी डायरेक्शन बना देंगे तो हर तरफ की डायरेक्शन की वजह से आपको ज़्यादा पावर की रिक्वायरमेंट चाहिए। अनदर इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल टू एम्प्लॉय वैन लोकेटिंग एनी एंटीना इज टू कीप इट फार अवे फ्रॉम एनी कंडक्टिव सर्फेसिस और ऑब्जेक्ट्स इंक्लूडिंग सॉइल। अब इसमें ये आगे देखते हैं उसको। प्रॉक्सिमिटी टू एनी कंडक्टिव मैस डिस्टॉर्ट्स टू एन एंटेनास रेडिएशन बैटर विच इन टर्न अफेक्ट्स हाउ इट कैन ट्रांसमिट एंड रिसीव इन डायरेक्शन। इफ पोजिशन देम एज हाई एज पॉसिबल एंड एज फार अवे फ्रॉम इंटरफियरिंग ऑब्जेक्ट्स एज पॉसिबल। इसको बोलते हैं लाइन ऑफ साइट, कि आपका जो ट्रांसमीटर जो एंटेना है और दूसरा एंटेना, उसमें है ना कोई हिंड्रेंस ना हो, कोई बिल्डिंग्स वगैरह ना आ रही हों, ग्राउंड ना आ रहा हो, ठीक है। फ्रेजनल जोन होता है इसका, आगे हम देखते हैं। अच्छा, इफेक्टिव रेडिएटेड पावर। इफेक्टिव रेडिएटेड पावर क्या होती है? व्हेन डिटरमाइनिंग द इफेक्टिवनेस ऑफ अ रेडियो सिस्टम वन मस्ट इंक्लूड लॉसेस इन केबल्स, कनेक्टर्स, लाइटिंग अरेस्टर्स एंड अदर एलिमेंट्स इन द सिग्नल पाथ इन एडिशन टू एंटीना इटसेल्फ।
ठीक है। अ कॉमनली एक्सेप्टेड वे टू क्वांटिफाई दिस इफेक्टिवनेस इज टू रेट अ रेडियो सिस्टम अगेंस्ट अ स्टैंडर्ड रेफरेंस कंसिस्टिंग ऑफ एन आइडियल डाइपोल एंटीना कनेक्टेड टू अ 1 मिलीवॉट ट्रांसमीटर विद नो लॉस। टिपिकली एक्सप्रेस इन यूनिट्स ऑफ डेसिबल दिस इज कॉल्ड इफेक्टिव रेडिएटेड पावर ERP। The ideal antenna made is isotropic instead of a dipole, then the calculation will result in effective isotropic radiated power. यानी ये रेफरेंस है आपका आइसोट्रॉपिक, उसके लिहाज से जो है पावर आप निकालते हैं, इफेक्टिव आइसोट्रॉपिक रेडिएटेड पावर ERP। लेट अस कंसिडर द फॉलोइंग एग्जाम्पल वेयर अ 2.4 GHz रेडियो ट्रांसीवर आउटपुट्स 250 mW ऑफ रेडियो फ्रिक्वेंसी पावर टू अ यागी एंटीना थ्रू अ टाइप LMR 195 कोएक्सियल केबल 12 फीट, सॉरी लाइटनिंग अरेस्टर विद 0.5 dB लॉस इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ द केबल सिस्टम। वी विल अज्यूम एंटीना गेन ऑफ 9 dB फॉर द यागी एंड लॉस ऑफ 0.19 dB पर फुट फॉर द LMR 195। हियर यू कैन सी द ट्रांसमिटर पावर इज 250 mW व्हिच इज 23.28 dBm। ओके, केबल लॉस कितनी है जी, 12 फीट मल्टीप्लाइड बाई 0.19 माइनस 2.28 dB। लाइटनिंग अरेस्टर्स कितने हैं जी, माइनस इसका लॉस माइनस 0.5, और एंटेना की गेन कितनी है 9 dB प्लस एंटेना की गेन, तो वो हम सबको आप ऐड करें तो बन जाएगा 30.2 dB। ओके, the EIRP for this radio system is 30.2 dB, the sum of all the gains and losses expressed in decibel. This means our Yagi antenna will radiate 30.2 dB, 1047 times more RF power in its most effective direction than an isotropic antenna. ठीक है, ये रेफरेंस की बात कर रहा है, आइसोट्रॉपिक एंटीना के हिसाब से इट वुड रेडिएट इन द सेम डायरेक्शन पावर्ड बाय अ 1 mW ट्रांसमीटर। Not that if our hypothetical radio system also enabled an RF amplifier between the transceiver and the antenna, its gain would have to be included in the EIRP calculation. कोई और अगर गेन होगी तो उसको भी आपने इसमें ऐड करना है। तो फार्मूला का आपका क्या बन गया कि पावर अवेलेबल, अब रिसीवर को कौन सी पावर मिलेगी जनाब, सिग्नल पावर अवेलेबल एट द रिसीवर इनपुट इन dBm, ट्रांसमीटर आउटपुट सिग्नल पावर इन dBm, सम ऑफ ऑल द गेंस, ओके, एंड लॉसेस को आपने माइनस कर देना, गेंस को आपने ऐड कर देना, लॉसेस को आपने माइनस कर देना, जैसे हमने पहले डिस्कस किया था। दिस इक्वेशन टेल्स हाउ मच पावर सिग्नल विल बी अवेलेबल एट द रेडियो रिसीवर, बट यूजुअली द पर्पस ऑफ कैलकुलेटिंग द लेंथ बजट इज टू डिटरमाइन हाउ मच रेडियो ट्रांसमीटर विल बी नेसेसरी इन ऑर्डर टू हैव एडिक्वेट सिग्नल स्ट्रेंथ एट द रिसीवर, के रिसीवर पर आपको कितनी पावर मिलेगी। एक्सेसिव ट्रांसमीटर पावर मे ऑल्सो क्रिएट इंटरफेरेंस प्रॉब्लम्स विद द अदर रेडियो, हाँ बहुत ज़्यादा पावर नहीं आपने जो है वो पता चले आप अपना पावरफुल बनाने वो इंटरफेरेंस शुरू हो रहे हैं। एक्सेसिव ट्रांसमिटेड पावर में आल्सो क्रिएट इंटरफेरेंस प्रॉब्लम्स विद द अदर रेडियो एंड इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम। सरफेस इज टू से वी विश टू लिमिट ट्रांसमिटर पावर टू द मिनिमम प्रैक्टिकल वैल्यू, यानी कम से कम आपने जो है वो कोशिश करनी है जितने में आपका काम हो जाए। फ्रेशनल जोन आ गए, फ्रेशनल जोन में क्या है, यू कैन सी हेल वन हैव वी हैव वन एंटेना हेल वी हैव द अदर एंटेना, और उनके दरमियान में क्या है, लाइन ऑफ साइट है, दिस इज नोन एज लाइन ऑफ साइट। ओके, अब इसमें देखें कि इसमें लाइन ऑफ साइट में आप देखें कि इसमें आपको ये एक लाइन बनाई हुई है, वो कह रहे हैं कि फॉल्स मॉडल ऑफ रेडियो वेव डिस्ट्रीब्यूशन, रेडियो वेव इस तरह से नहीं डिस्ट्रीब्यूट होती, इसमें एक जोन होता है, इसको फ्रेशनल जोन कहते हैं। वन ऑफ द मैनी फैक्टर्स अफेक्टिंग द RF लिंक पावर ट्रांसफर फ्रॉम ट्रांसमीटर टू रिसीवर इज द ओपननेस ऑफ सिग्नल पैथ between the transmitter and receiving antenna. Okay, as shown in the previous subsection, path loss is relatively simple to calculate given the assumption of totally empty space between the two antennas with no obstacle in between. Path loss is simply a consequence of wave dispersion. Unless we are calculating an RF link budget between the two airplanes or two spacecraft, really there is no much empty space between the transmitting and receiving antenna. No, kuch bhi nahi hai transmitter receiver ke darmiyan. Buildings, trees, vehicles and even the ground are all objects potentially disrupting what could be otherwise be completely open space between transmitter receiver. ठीक है, वो लॉस का बाइस बन जाएगा ना, अगर इनके दरमियान कोई भी चीज़ आ जाएगी तो वो लॉस क्रिएट करेगी, माइनस में dBs होंगे। कॉमन एक्सप्रेशन इन द माइक्रो वेव रेडियो कम्युनिकेशन इज लाइन ऑफ साइट, द वेरी वर्डिंग ऑफ इट्स प्रेज बॉक्स एंड इज बीइंग एबल टू सी अ स्ट्रेट पाथ बिटवीन द ट्रांसमीटर एंड रिसीवर, यानी स्ट्रेट नजर है एंटीना, इस यहाँ पे आप इसको देखें तो आपको बिल्कुल स्ट्रेट नजर है, इसको देखिए लाइन ऑफ साइट। ऑब्वियसली इफ वन डज नॉट हैव क्लियर लाइन ऑफ साइट पाथ बिटवीन एंटीना सिग्नल, पाथ लॉस विल डेफिनेटली बी मोर सीवियर देन थ्रू द ओपन स्पेस। हाउएवर अ कॉमन एरर इज इन थिंकिंग द
that mere existence of an unobstructed straight line between antenna is all that is needed for unhindered communication, when in fact nothing could be further from the truth. ये होता है नेक्स्ट वेल द एनर्जी कैरिड बाय द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स रेडिएटेड फ्रॉम अ सर्कुलर अपर्चर टेक ऑन द फॉर्म ऑफ अ फुटबॉल शेप फील्ड. फुटबॉल की शेप भी देखें आपके सामने, रग्बी बॉल जैसे होता है. द फर्स्ट वन सॉलिड फॉलोअर फॉलोड बाय हैमिल हॉलो फील्ड्स कंसेंट्रिकली सराउंडिंग द फर्स्ट. दीज इलेक्ट्रिकल फील्ड्स आर कॉल्ड फ्रेजनल जोन. इसको आप बोलते हैं फ्रेजनल जोन. तो अब आप ये होता है कि ये जो फ्रेजनल जोन की जो ये डेप्थ है ना, ये ग्राउंड से नहीं लगनी चाहिए, इतनी आपकी हाइट होनी चाहिए एंटेना की कि ये आपके ग्राउंड से टच ना करें. ये वाली जो चीज़ है, ये सबसे आउटर जो लेयर है, उतनी आपने हाइट रखनी है बेसिकली. अब ये क्वेश्चन आता है कि हाइट कितनी रखनी है, दर प्रसाइज. अगेन ये बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं हम जाएंगे, ये बहुत ज़्यादा डिटेल आपका एक EMT थ्योरी का कोर्स था, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी, और दूसरा कोर्स होता है एक माइक्रोवेव का, ठीक है, जो टेली कम्युनिकेशन के लोग हैं वो इसको डिटेल में पढ़ते हैं. तो हमने जस्ट इसका आइडिया लेना है ऑटोमेशन के कोर्स में, बहुत ज़्यादा इसकी डिटेल में हमने नहीं जाना. The precise shapes of these Fresnel zones are a function of wavelength and distance between the antennas, not the size or configurations of the antennas themselves. In other words, you cannot change the Fresnel zone sizes or shapes by merely altering the antenna types. Antenna ki types change karne se ye nahi change hoga, ye aise hi rahega. Acha. Ab what is the formula of this? In microwave communication gigahertz frequency range, the innermost Fresnel zone carries most of the power and is therefore the most important from the perspective of interference. A common rule followed by the microwave system designer is to try to maintain the inner Fresnel zone that is at least 60% free of obstruction. यानी जो inner zone है उसमें 60% कम से कम उसमें free हो, obstruction free हो, तो maximum power जो है वो आपकी deliver हो जाएगी. Fortunately, this is easily done with the formula. तो इसका formula है R is equal to under root n lambda d1 d2 over capital D. R क्या है? R is the radius of Fresnel zone at the point of interest. N is the Fresnel zone number. Integer value is 1 corresponding to the first zone. First zone के लिए 1, हम normally 1 रखते हैं. D1 is the distance between one antenna and the point of interest. D2 is the distance between the other antenna and point of interest. Capital D is the distance between both antennas. Here we have the R, point of interest. ठीक है, यहाँ पे point of interest. जो कि normally हम center में रख लेते हैं, अगर मैंने कहा है इसका D1 D2 एंड कैपिटल D. बेसिकली हमने R को देखना, जितना हमारा R होगा उससे ज़्यादा हमने हाइट रखनी है अपने एंटेनास की, और उसका टोटल स्पैन क्या होगा, 2R, यानी डबल ऑफ दिस. ओके, टू इलस्ट्रेट बाय एग्जांपल, लेट अस कैलकुलेट द रेडियस ऑफ द फर्स्ट फ्रेजनल जोन बाय फॉर टू माइक्रोवेव एंटेनास ऑपरेटिंग एट 2.4 GHz. अब ये कितना है, 2.4 GHz इसकी फ्रिक्वेंसी है. सो यू कैन कैलकुलेट द लैम्डा. हियर लैम्डा इज इक्वल टू सी ओवर एफ. ओके, सेपरेटेड बाई 1 mile 1.609 किलोमीटर. एक मीटर के अंदर 1.609 किलोमीटर होते हैं, ठीक है. एट द वाइडेस्ट पोर्शन ऑफ दैट जोन द वेवलेंथ ऑफ अ 2.4 GHz सिग्नल 0.1249 मीटर. ठीक है, ये आपने सी इक्वल टू एफ लैम्डा से निकाली. फ्रॉम द इक्वेशन लैम्डा इक्वल टू सी और एफ, डिस्टेंसेज D1 एंड D2 विल बोथ बी इक्वल. इनको हमने इक्वल रखना है, 1/2 इक्वल रखेंगे तो 1/2 हो जाएगा टोटल डिस्टेंस का. सेंस द वाइडेस्ट पोर्शन ऑफ द फ्रेजनल जोन विल बी एग्जैक्टली एट इट्स द मिड पॉइंट हो जाएगा ना, ये आपका मिड पॉइंट आ जाएगा. जब ये मिड पॉइंट आ जाएगा तो ये टोटल डिस्टेंस कितना, कैपिटल डी, तो ये D/2 हो जाएंगे. ठीक है, D1 भी क्या हो जाएगा, D/2, D2 भी D/2. तो हमने फार्मूला इसके अंदर पुट करना है, D1 और D2 ये बराबर हो जाएंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, स्केयर, और कैपिटल डी आ जाएगा. ठीक है, यहाँ पर अगर आप नोट करें एन लेमडा D1 D2 और कैपिटल डी, तो D1 आपका कितना होगा, हाफ ऑफ डी टोटल डिस्टेंस. हेयर वी हैव यू कैन सॉल्व दिस आर इक्वल टू एन लैम्डा D1 D2 एन लैम्डा. लैम्डा आपने कैलकुलेट कर लिया 0.1249 804.7 स्क्वायर डिवाइडेड बाय 16.09. ये टोटल जो डिस्टेंस है उसमें एक मील का डिस्टेंस है ना, तो मीटर मीटर उसमें आप ले गए 1.609 किलोमीटर पर मीटर में ले गए, तो टोटल डिस्टेंस आर निकलता है 7.089 मीटर. आर आपका कितना निकला, 0.77 मीटर आपने निकला. तो आपका जो एंटेना जोन वो 7 मीटर से अबव ही होनी चाहिए. एट लीस्ट इट मीन्स द एंटेनास मस्ट बी माउंटेड दिस हाई ऑफ द ग्राउंड इन ऑर्डर टू अवॉइड हैविंग द मोस्ट इंपॉर्टेंट फ्रेजनल जोन कॉन्टैक्ट विद द अर्थ के साथ, यानी वो अर्थ से टच ना करें. नॉट टू मेंशन एनी ऑब्जेक्ट्स अबाउट द ग्राउंड लेवल 7 सच बिल्डिंग्स व्हीकल्स और ट्रीज बिटवीन द टू एंटेना. ये ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाता है, जिसमें आप बिल्कुल एग्जैक्टली जो है वो कैलकुलेशन करते हैं
but this is not in the scope of this course. Consider also that the Fresnel zone is football shaped and there is 7.089 meters extent horizontally from the center line connecting the both internationals vertically. Vertically is 7, 14 meter ho jayega. This means that in order for the Fresnel zone to be untouched, there must be a clear path of 14.18 meters wide in addition to the internals being at least 7.089 meters off the ground. If we were to consider 900 megahertz signal, another common frequency for the industrial wireless device, any other 900 megahertz ka signal ho, to aapko minimum height kitni rakhni hai. And the minimum height above the ground would be 11.58 meters, and the minimum clear path of which is 23.16 meters per level. ठीक है, अच्छा अब आगे आते हैं अपनी इस पे वापस ऑटोमेशन की तरफ आते हैं. ये थोड़ा सा बेसिक सा इससे पहले काफ़ी सारी चीज़ें आपने जो है वो स्टडी द ई एम टी कोर्स और उसमें से काफ़ी सारी चीज़ें अगर आपने माइक्रोवेव इंजीनियरिंग टेली कम्युनिकेशन की जिनकी स्पेशलाइजेशन है वो पढ़ते हैं, ये सारी चीज़ें उसमें कवर होती हैं. ये उसका जस्ट एक थोड़ी सी समरी थी क्योंकि हमने वायरलेस हार्ट को भी डिस्कस करना है. वायरलेस हार्ट रेडियो कम्युनिकेशन दी IEC इलेक्ट्रो दी इंटरनेशनल इलेक्ट्रो टेक्निकल कमीशन इंटरनेशनल इलेक्ट्रो टेक्निकल कमीशन IEC हैज कोडिफाइड दी वायरलेस हार्ट स्टैंडर्डाइज एट IEC 62591. हार्ट तो हमने बड़ी डिटेल में पढ़ा हुआ है कि इसमें डिजिटल और एनालॉग कम्युनिकेशन अपेंड होती हैं, जिसमें 4 to 20 एनालॉग कन्वेंशनल होती है, उसके ऊपर आप डिजिटल अपेंड कर देते हैं. क्या FSK के थ्रू 1200 और 2200 हर्ट्ज जो है उसके ऊपर होते हैं 10 की फॉर्म में ना. तो ये है वायरलेस हार्ट. ओके, वायरलेस हार्ट में क्या होगा कि वायरलेस हार्ट इज अ सबसेट ऑफ द हार्ट इंडस्ट्रियल इंस्ट्रूमेंट कम्युनिकेशन स्टैंडर्ड एज अ वर्जन 7. ओके, इंडस्ट्रियल इंस्ट्रूमेंट्स कम्युनिकेट विद अ कॉमन गेटवे. ये इसमें कॉमन गेटवे है जिसमें जो है वो मेन गेटवे है इसका, यानी मेन आप कह लेंगे कनेक्टर है, मेन कनेक्टर है या कनेक्टिंग डिवाइस है. डिवाइस सर्विंग एज द इंटरफेस बिटवीन द वायरलेस नेटवर्क एंड अ वायर्ड नेटवर्क एंड लोस्ट और अ होस्ट कंट्रोल सिस्टम. अब इसमें आप देखें कि ये मैश नेटवर्क बन रहा है, वायरलेस हार्ट मैश नेटवर्क. ठीक है, ये आपका प्रेशर ट्रांसमीटर लगा हुआ है, ये आपका टेम्परेचर ट्रांसमीटर लगा हुआ है जिसके अंदर ये RTD का सिग्नल इधर आया. ठीक है, हमने पढ़ा हुआ है कि टेम्परेचर ट्रांसमीटर में एलिमेंट लादा होते हैं और इसके हमने वीडियोस भी देखे थे, प्लांट की मैंने आपको पिक्चर्स भी दिखाई थी कि किस तरह से ये होते हैं. तो इसमें टेम्परेचर ट्रांसमीटर लादा होता है नॉर्मली RTD के फॉर्म में और ट्रांसमीटर पार्ट लादा होता है जो कि 4 to 20 में इसको कन्वर्ट करता है. ठीक है, फिर ये pH ट्रांसमीटर एक लगा होता है, तो pH मेजर कर रहा है किसी लिक्विड की, ठीक है, कि वो एसिड है बेसिड है, फिर pH आपकी 7 है 0 है या 7 से ज़्यादा है, 7 से कम है या 7 से ज़्यादा है. ठीक है, तो उसमें प्रेशर ट्रांसमीटर लगा हुआ है, ये भी प्रेशर ट्रांसमीटर लगा हुआ है. लेकिन प्रेशर ट्रांसमीटर कितने सारे लगे हैं, तो प्रेशर ट्रांसमीटर जो DPT होता है ना, मुख्तलिफ एप्लीकेशन के लिए यूज़ हो सकता है, वो लेवल में भी यूज़ हो सकता है और फ्लो में भी यूज़ हो सकता है. तो यहाँ पर इनकी मुख्तलिफ एप्लीकेशन हो रही होंगी. ये टेम्परेचर ट्रांसमीटर लगा हुआ है, ये भी टेम्परेचर ट्रांसमीटर, इनके टैग्स होंगे मुख्तलिफ PT1 PT2 PT3 TT1 TT2 TT3. अब ये मैश में कनेक्टेड है और किससे कनेक्टेड है, गेटवे से. और गेटवे PLC से कैसे कनेक्ट हो रहा है, ईथरनेट के थ्रू कनेक्ट हो रहा है. देयर बी ईथरनेट कनेक्शन बिटवीन द PLC एंड द गेटवे. सो दिस इज़ अ वेरी गुड, फॉर एग्जांपल दिस इज़ अ प्लांट, आपका ये प्लांट है, उसमें ये सारे वायरलेस इंस्ट्रूमेंट्स लगे हैं. अब आपको फ़ायदा क्या होगा कि आपको कोई तारे शारे नहीं डालनी पड़ेगी, आपको कंड्यूटिंग नहीं करनी पड़ेगी, आपको जो है वो एक्सकेवेशन वगैरह करनी है, जनरेशन बॉक्सेस वगैरह लगाने पड़ जाते हैं, मार्शनिंग कैबिनेट्स होती हैं, तो सारा खर्चा जो है वो आपका ख़त्म हो जाता है इस वायरलेस हार्ट से. जस्ट आप एक गेटवे लगाएं, उसको PLC से कनेक्ट करें और सारे वायरलेस इंस्ट्रूमेंट लगा लें और वो इससे कम्युनिकेट करेंगे. लेकिन इसमें भी बहुत सारी डेफिशिएंसीज हैं, इसमें जो है वो पावर के मसले आ जाते हैं. ठीक है, फिर इसके अलावा जो है वो इनका डिस्टेंस का मसला भी होगा, कि जाहिर है कि एक डिस्टेंस तक ही आप ले सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं आप कर सकते. क्या फिर इसमें क्लासिफाइड एरियाज़ के अंदर भी ये ख़तरनाक होती है, स्पार्क का बाइस बन सकती है. जैसे अब ऑयल एंड गैस प्लांट के अंदर हम मोबाइल फ़ोन हमें अलाउ नहीं होता लेके जाना, क्योंकि उसके अंदर जो वो बैटरी वगैरह है और उससे जो है वो मसले बन जाते हैं, मसला बन सकता है, फायर हो सकता है. तो उसमें भी ये हैं इशूज़ इसके अंदर. अच्छा, इन अ मैश नेटवर्क डिवाइसेस नोड्स परफॉर्म डबल ड्यूटी एज रिपीटर्स टू रिले डेटा फ्रॉम अदर इंस्ट्रूमेंट्स टू द गेटवे एज नीडेड, इन अदर वर्ड्स डेटा ट्रांसमिटेड फ्रॉम वायरलेस हार्ट. अच्छा, इसमें एक कॉन्सेप्ट ये है कि इसमें रिपीटर भी बन जाते हैं, वो कैसे क्लियर होगा आपको वो मैं आपको बताएगा. हाँ, आप ये देखें, अब इसका डेटा जो है इस तक डायरेक्ट जाने के बजाय इसके थ्रू जाता है. अब ये रिपीटर बन जाएगा इसके लिए, यानी रिपीटर कैसे कहते हैं, जो कि इनपुट पावर को फर्दर एम्पलीफाई करते हैं या उसको रिपीट करते हैं आगे ना, ताकि उसको सही प्रॉपर सिग्नल मिल जाए गेटवे के ऊपर. ये बात कर रहे हैं, इन मैश नेटवर्क के डिवाइसेस नोड्स परफॉर्म डबल ड्यूटी एज रिपीटर्स टू डिले डेटा
to relay data from other instruments to the gateway as needed. In other words, data transmitted from one wireless heart instrument may not be directly received by the gateway device if that path is blocked or too far away. Instead, the data may hop from one device to another nearby. Which then rebroadcasts that information to the gateway. The feature is often referred to as wireless heart technical literature self-healing property of the mesh network. According to the Heart Foundation, the reliability of a well-designed heart wireless heart mesh network is 99.73% minimum and typically greater than 99.999%. हमें पता है कि हम ये कैसे निकालते हैं. आईपीसी के कोर्स में हमने रिलायबिलिटीज निकाली हुई हैं, टीएमआर सिस्टम्स की, डुअल रिडंडेंट सिस्टम्स की. तो ये उस तरीके से इसमें निकाली हुई है. तो वो बता रहे हैं कि 99.73% से मिनिमम और कम से कम इतनी और ग्रेटर इतनी, यानी दिस इज़ अ वेरी रिलायबल. यानी आपका डेटा कहीं पर लॉस नहीं होगा, यानी आपका डेटा गेटवे तक पहुँचेगा. वो कैसे पहुँचेगा, उसमें ये हॉपिंग करवाते हैं, मतलब उसमें ये सेल्फ हीलिंग की प्रॉपर्टी है. कैसे है, इस तरह से है भाई कि विद ईच वायरलेस हार्ट फील इंस्ट्रूमेंट केपेबल ऑफ फंक्शनिंग एज अ रेडियो रिपीटर. यानी ट्रांसमीटर अपना तो सिग्नल ट्रांसमिट कर रहा है, ये रिपीटर भी है. किसका रिपीटर है, दूसरे के, जो दूर दूर लगे हुए ना, ये उनके लिए रिपीटर के तौर पे काम करेंगे. द पोटेंशियल एग्जिस्ट फ्रॉम टू फॉर्म द वायरलेस नेटवर्क लार्जर इन साइज देन द मैक्सिमम ब्रॉडकास्ट रिसेप्शन रेंज ऑफ एनी वन डिवाइस. ठीक है, दीज डिवाइसेज आर कम्प्लीटली डिपेंडेंट अपॉन द अदर डिवाइसेज लोकेटेड क्लोजर टू द गेटवे इन ऑर्डर टू कम्युनिकेट विद द गेटवे. ठीक है, और इसमें दीज डिवाइसेज मस्ट एक्ट एज रिपीटर्स फॉर द डिवाइसेज लोकेटेड फार अवे. तो इससे क्या होगा कि आपके जो नेटवर्क की रिलायबिलिटी है बहुत बढ़ जाती है, जो कि हार्ट कहता भी है भाई, मेरी 99.99% है. अच्छा, अब इसमें इम्पॉर्टेंट पार्ट ये है कि ट्रांसमीटर को जो अपने चलने के लिए, उसकी सर्किटरी वगैरह के चलने के लिए जो पावर चाहिए होती है, वो नॉर्मली जो है वो ज़्यादा है. और ये जो ट्रांसमिटिंग का फंक्शन होता है जिसमें वायरलेस करता है, इसके लिए कम पावर चाहिए होती है. तभी ये इस काबिल होता है कि ये दूसरों का डेटा भी आगे रिपीट करके दे देंगे. तो एक क्वेश्चन बनता है कि ये पावर इतनी सारी, ये तो पावर ही बहुत मांगेगा. तो एन इंपॉर्टेंट कंसिडरेशन इन प्लानिंग अ वायरलेस हार्ट नेटवर्क इज़ द बैटरी लाइफ. विद द मेन पर्पज ऑफ वायरलेस फील्ड इंस्ट्रूमेंट्स बींग द एलिमिनेशन ऑफ वायर्ड कनेक्शन टू द होस्ट सिस्टम, द फील्ड इंस्ट्रूमेंट्स कैन नॉट रिलाई ऑन अ होस्ट सिस्टम फॉर देयर इलेक्ट्रिकल पावर नीड्स. लिथियम बेस्ड बैटरीज करंटली फुलफिल दिस रूल एज प्राइमरी पावर सोर्स विद लाइफ एक्सपेक्टेंसीज ऑफ सेवरल ईयर्स. इंटरेस्टिंगली, द अमाउंट ऑफ एनर्जी रिक्वायर्ड फॉर अ वायरलेस हार्ट डिवाइस टू ट्रांसमिट इज स्मॉल एज कम्पेयर टू द एनर्जी रिक्वायर्ड टू पावर इट्स एसेंशियल इंस्ट्रूमेंट फंक्शन. सो ये बात कहना चाह रहे हैं कि जो पावर ट्रांसमिट करने के लिए उसको एनर्जी चाहिए, वो कम चाहिए. इस मीन दैट वायरलेस हार्ट डिवाइस ऑपरेटिंग एज अ रेडियो वेव, इसको कम एनर्जी की ज़रूरत होगी. मतलब जितनी ये एज अ रिपीटर अगर ये काम कर रहा है, तो इसको बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत नहीं है. ये उसी लिथियम बैटरी से अपना काम कर सकता है. सो इस तरह से जो है वो वायरलेस हार्ट के नेटवर्क्स जो है वो इंडस्ट्रीज में लगे हैं. तो पाकिस्तान में तो नहीं लगे, लेकिन जो है फॉरेन कंट्रीज में डेफिनेटली हैं, और ये स्टैंडर्ड बन चुका है IEC का. सो दिस वाज ऑल अबाउट आवर वायरलेस कम्युनिकेशन. तो वायरलेस कम्युनिकेशन में हमने जो है वो एंटेनास की थोड़ा सा बेसिक्स के बारे में पढ़ा, DB सिस्टम्स के बारे में पढ़ा हमने कि DBs को कैसे हम ऐड करते हैं और सब्ट्रैक्ट करते हैं, DBM, DBW, और उसमें हमने ये आगे एंटेनास के बारे में पढ़ा. फिर उसके बाद हमने वेप एंटेना या डायपोल एंटेना देखा, और फिर उसके बाद अल्टीमेटली हम अपने इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन में वायरलेस हार्ट का नेटवर्क जो होता है उसमें हम आ गए कि वायरलेस हार्ट नेटवर्क जो है वो कैसे आपका चलना होता है ऑटोमेशन. सो दिस इज ऑल अबाउट आवर एडवांस कम्युनिकेशन, वायरलेस कम्युनिकेशन. सो दिस कम्प्लीट्स आवर एडवांस कम्युनिकेशन मॉड्यूल इन इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन सिस्टम्स. नाउ इन द नेक्स्ट लेक्चर्स वी विल बी डिस्कसिंग प्रॉपर DCS सिस्टम्स, के DCS सिस्टम्स कैसे होती हैं, स्काडा सिस्टम्स, और उसके बाद IoT जो आजकल सबसे इंपॉर्टेंट चल रहा है ट्रेंड, वो है IIoT, इंडस्ट्रियल IoT, उसको हम देखेंगे. फिर फाइनली हम देखेंगे इंडस्ट्री 4.0, कि जो आज का दौर है वो है फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन. तो हम इंडस्ट्री 4.0 को और स्मार्ट मैन्युफैक्चरिंग को जो है वो थोड़ा सा डिस्कस करेंगे.
तो इसके बाद हमारा जो कोर्स होगा कोर्स विल बी कंप्लीट इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन कोर्स। सो फार वी हैव कवर्ड 3 CLO। फर्स्ट CLO हमारा क्या था कि जी फर्स्ट CLO के फर्स्ट CLO में हमने जो है वो रिले बेस्ड जो है कंट्रोल सिस्टम्स वगैरह के बारे में हमने देखा था। सेकंड CLO के अंदर जो है हमने PLC के देखा था, PLC के जो एडवांस PLC के नेटवर्क हैं उनको हमने देखा था। थर्ड CLO जो है वो थर्ड CLO अभी जो है वो जो कि अभी रिवाइज होकर फोर्थ में कर दूंगा। अभी थर्ड CLO था हमारा ये स्काडा IIoT, ठीक है, ये अभी हम एंड पे देखेंगे जब हमारी कम्युनिकेशन कवर हो जाएगी। तो ये CLO 4 है बेसिकली कम्युनिकेशन का जो अभी हम कवर कर रहे हैं। उसके बाद फाइनली एक CLO रह जाएगा आपका CLO 3 विच विल बी आवर एडवांस्ड DCS सिस्टम्स, स्काडा सिस्टम्स, IIoT सिस्टम्स, इंडस्ट्री 4.0 सिस्टम्स। So thank you very much for listening.